वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स एंड वंस अगेन आई वेलकम यू ऑल हियर ऑनलाइन क्लासेस. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस लेसन 3 इन सोशल स्टडीज एंड द नेम ऑफ द लेसन इज चेंजेस इन द ट्रांसपोर्ट सिस्टम. ओके, व्हाट इज द नेम ऑफ द लेसन? चेंजेस इन द ट्रांसपोर्ट सिस्टम. सो ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक. सी, ट्रांसपोर्टेशन refers to the movement of people and goods from one place to another. Transportation refers to the movement of people and goods from one place to another. So first we have to know what is transportation, what is transport system. So transport system ke hi through hum jo log hote hain wo ek jagah se dusri jagah pahunch pate hain and we can also the goods or goods from one place to another. So, transportation refers to the movement of people and goods from one place to another. See, the history of transportation is as old as the civilization. जितनी हमारी जो history civilization की history है, जितनी पुरानी, उतनी ही पुरानी transportation की भी history है. Early humans walked from place to place and even carried loads. With the passage of time, they learned how to use the animals like horse, donkey, camel, etc. as means of transport from traveling as well as for carrying loads. Okay? When you will see the pastime, जब आप pastime को देखोगे, उनके बारे में समझोगे, then you will see that early humans walked from place to place and even carried loads. जो अर्ली ह्यूमंस हुआ करते थे वो उस समय ना तो ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम इतनी नहीं थी. सो दे व्हेन दे वॉक, जब वो कभी वो चलते थे तो हमेशा वो अपने साथ बहुत हैवी हैवी लोड्स को लेके चलते थे. विद द पैसेज ऑफ टाइम, और जैसे जैसे समय बीतता गया, दे लर्न हाउ टू यूज द एनिमल्स लाइक हॉर्स, डंकी, कैमल एक्सेट्रा एज ए मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. और जैसे समय बीता गया उन्होंने ये सीखा कि कैसे हम इन एनिमल्स को एज ए मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट यूज कर सकते हैं. वो एनिमल्स कौन थे? एनिमल्स लाइक हॉर्स, डंकी, कैमल एक्सेट्रा. ओके, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट फॉर ट्रैवलिंग एज वेल एज फॉर कैरिंग लोड्स. तो उन्होंने सीखा कि इन एनिमल्स को हम अपने मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट means for traveling and as well as we can use these animals for the carrying loads. So they got the idea and they learned how they can use the animals for the transportation system. Okay. Later, inspired by the rolling object, the early human invented the wheel. Okay. When you will see the picture here, you can see here it is very clear. The here is the early man, and when he saw this lodge, he is passing from here mountain, and he from there he got the idea. जब ये जो log है लकड़ी के ऊपर से roll होके गिरती है, from here he got the idea, and then they inspired to make to invent the wheel. See. Later, inspired by the rolling object, the early human invented the wheel. After getting the idea from here, they invented the wheel. And the invention of wheel was one of the greatest invention of the early human. And it is very true, student, that the invention of wheel is a major invention. And it was invented by the early humans. In the present day, it still stands as the basic of almost all modern day means of surface and air transport. और सही बात है कि जो invention wheel का early humans ने किया था वो हमारे आज के modern day की means of surface and air transport का एक basis है. Okay? जो उसी पे खड़ा है. ठीक है, आज हम कार्स को यूज करते हैं, बाइक्स पे बैठते हैं, एरोप्लेन में बैठते हैं, तो ये सारी आइडियाज जो आज हम यूज कर रहे हैं मॉडर्न डे के, वो हमारे जो अर्ली ह्यूमंस थे, अर्ली मेंस थे, जिन्होंने जो आइडिया पाया, व्हील का इन्वेंशन किया, उसी पे ये आज भी, उसी की वजह से ये आज ना कुछ हो पाया है और हम मॉडर्न डे के जो ज्यादा जो सारे इन्वेंशन को हम यूज कर पा रहे हैं, ये कहीं ना कहीं उनकी ही देन है. ठीक है, सी हियर, विद द इन्वेंशन ऑफ द व्हील आवर एंसेस्टर्स मेड बुलक कार्ट विथ वर ड्राइवन बाय एनिमल्स लाइक काउ, ऑक्स,
एक्सेट्रा, ठीक है। जब इन्वेंशन व्हील के इन्वेंशन हो गया था, जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो हमारे पूर्वज थे, उन्होंने बुलेट कार्स, ठीक है, को बनाए, जो किससे चलती थी, जो एनिमल्स से चलती थी, लाइक काउ एंड ऑक्स। दीज बुलक कार्ट स्टिल एग्जिस्ट इन द रूरल एरिया, और ये आज भी देखने को हमें रूरल एरियाज में ये देखने को मिलते हैं। मीन्स इसका कहने का मतलब ये है कि आफ्टर द इन्वेंशन ऑफ द व्हील, जब अर्ली ह्यूमंस ने व्हील का इन्वेंशन किया, तो उस इन्वेंशन के बाद से जितनी भी चीजों को हम देखते हैं वो अपने आप में एक बहुत बड़ा काम है, लेकिन इसका सारा जो क्रेडिट था वो हमारे अर्ली ह्यूमंस को था, क्योंकि अगर उन्होंने व्हील का इन्वेंशन नहीं किया होता तो शायद आज हम जितने भी मींस ऑफ ट्रांसपोर्ट को यूज करते हैं वो हम शायद ना यूज करते। सो द इन्वेंशन ऑफ व्हील वॉज वन ऑफ द ग्रेटेस्ट इन्वेंशन ऑफ द अर्ली ह्यूमंस। ओके, सो अभी भी आप गांव में जाएंगे तो आपको ये बुलक कार्ट देखने को मिल जाएगा। दीज बुलक कार्ट स्टिल एग्जिस्ट इन द रूरल एरियाज। Later, bicycles were invented, which can still be seen in all part of country. Bullock carts के बाद हमें क्या देखने को मिला? Bicycle, जो आज भी हम अपने country में हर जगह देख सकते हैं. Okay? With the invention of engine, tractors become popular as a means of transport. और जब धीरे धीरे जब एक इन्वेंशन हो जाता है तो पीपल गेट आइडिया फ्रॉम दैट, और वो धीरे धीरे और चीजों को बढ़ाते जाते हैं। तो जब व्हील का इन्वेंशन हो गया तो उन्होंने एनिमल्स को यूज किया उसके ट्रैवलिंग पर्पज से, और चीजों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के पर्पज से, देन दे इन्वेंटेड दिस बुलक कार्ट। उसके बाद बाइसिकल आई, उसके बाइसिकल के बाद उन्होंने इंजन को इन्वेंट किया, और इंजन की इन्वेंट करने से ट्रैक्टर्स बिकम popular as a means of transport, ठीक है। As the time passed, people started using bicycles, car, buses, trains, trams, etc. for transportation. और जैसे जैसे समय बीतता जाता है हम आप देखते होंगे कि ये हर चीज में ये follow होता है, चीजें अपने आप modern होती जाती हैं, advantage बढ़ता जाता है, और हम एक को छोड़ के दूसरे नई चीजों पे attract होते हैं। तो जैसे जैसे same ऐसा ही transportation system में हुआ, जैसे जैसे चीजें समय आगे बढ़ता गया, people started using bicycle, cars, buses, train, tram, etc. for transportation. You can see the picture of the means of transport. Okay? In modern time, technologically advanced vehicles are used for the transportation. Okay? Of people and goods. आज के मॉडर्न टाइम में जो टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड व्हीकल्स होते हैं वो यूज किए जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के लिए, लोगों के लिए, और चीजों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। एंड देन लेट अस स्टडी अबाउट द डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। यू कैन सी द डिफरेंट मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इज हियर। लैंड ट्रांसपोर्ट, इन लैंड ट्रांसपोर्ट देयर आर, यू कैन सी टू, इट्स इंक्लूड्स, लैंड ट्रांसपोर्ट इंक्लूड्स रोडवेज एंड रेलवेज। देन water transport, you can also say this water transport, waterways, and the last one is air transport or airways. So we will discuss this in the next video, and you just revise this again, the mode of transport, and then we will discuss these types of transportation in our next video.